पौड़ी जिस तू आवै चित तिसनो सदा सुख। हे परमात्मा तू जिस मनुख दे हिरदे विच वस पै उसनु सदा दे सुख मिल जांदे हन। जिस तू आवै चित तिस जम नाहीं दुख। तू जिस मनुख दे हिरदे विच वस पै उसनु मौत दे डर सहम नहीं रह जांदे। जिस तू आवै चित तिस के काड़िया। तो जिस मनुख दे हिरदे विच वस पै उसनु कोई चिंता पो नहीं सकदी। जिस दा करता मित्र सब काज सवारिया। क्योंकि करतार आप जिस दा मित्र बन जाए उस दे सारे कार्ज संवर जांदे हन। जिस तू आवै चित सो परवान जन। हे वाहिगुरु जिस मनुख दे अंदर तेरी याद टिक जाए ओ मनुख तेरियां नजरां विच कबूल हो गया। जिस तू आवै चित बहुता तिस तन। हे परमात्मा तू जिस मनुख दे हिरदे विच वस पै उस दे कोल तेरा नाम तन बेअंत इकट्ठा हो जांदा है। जिस तू आवै चित सो वड परवारिया। तू जिस मनुख दे हिरदे विच वस पै तेरी याद दी बरकत नाल सारा जगत ही उसनू अपना परिवार दिसदा है। जिस तू आवै चित तिन कुल उधारिया। हे वाहिगुरु तू जिस मनुख दे हिरदे विच वस पै उसने अपनियां भी सारियां कुलां दे जीवां नूं संसार समुंदर दियां विकार दियां लहरां तों पार लंघा लिया है। सलोक महला पंजवां। ये बाणी धन गुरु अर्जन देव जी दी उचारण कीती होई है। अंदरों अन्ना बाहरों अन्ना कूड़ी कूड़ी गावै। जे मनुख मनो माया विच फसया होया है अते करतूता भी कालियां हन पर झूठी मूठी विशन पदे गाउंदा है। देही धोवै चक्र बनाए माया नौ बहुत आवै। शरीर नौ इशनाउन करांदा है पिंड उत्ते चक्कर बनाउंदा है अते उंज माया दी खातर भटकदा फिरदा है। अंदर मैल ना उतरै होमै फिर फिर आवै जावै। इना चक्करा आदिका नाल मन विच्चों होमे दी मैल नहीं उतरदी ओह मुड़ मुड़ जन्म दे चक्करा विच पिया रहिंदा है। नींद व्यापिया काम संतापिया मुखो हर हर कहावै। गफलत दी नींद दा दपिया होया काम दा मारिया होया मोह नाल ही हरे हरे आखदा है। वैसनो नाम करम हो जुगता तू कूटे क्या फल पावै। अपना नाम भी वैष्णो भाव विष्णु दा भगत रख्या होया है पर करतूता करके होमे विच जकड़िया पिया है। सो शरीर धोण चक्कर बनाउण आदिक कर्म तो कुटन समान हन। तो कुटिया उना विचो चौल नहीं लभ पैणे। हंसा विच बैठा बग ना बनेई नित बैठा मच्छी नौ तार लावै। हंसा विच बैठा होया बगला हंस नहीं बन जांदा। हंसा विच बैठा होया भी ओ सदा मच्छी फड़न लई ताड़ी लांदा है। जा हंस सभा विचार कर देखन तां बग्गा नाल जोड़ कदे ना आवै। जदों हंस रल के विचार करके वेखदे हन तां इही सिट्टा निकलदा है कि बगलिया नाल उना दा जोड़ फबदा नहीं। हंसा हीरा मोती चुगना बग डंडा पालन जावै। क्योंकि हंसा दी खुराक हीरे मोती हन अते बगला डड्डियां लब्बण जांदा है। उड रिया वेचारा बगुला मत होवै मंज लखावै। विचारा बगला आखर हंसा दी डार विच्चों उड ही जांदा है के मता मेरा पाज खुल ना जाए। जितनो लाया तित ही लागा किस दोष ना दीचै जा हर एवै पावै। पर दोष किस नू दिता जाए प्रभु नू भी यही गल चंगी लगदी है। जिधर कोई जीव लाया जांदा है उधर ही ओ लगदा है। सतगुर सरवर रतनी भरपूरे जिस प्राप्त सो पावै। सतगुरु मानो एक सरोवर है जो रतना नाल नक्का नक भरिया होया है। जिस दे भाग होण उसे नो ही मिलदा है। सिख हंस सरवर इकट्ठे होए
सतगुर कै हुक्म आवै। सतगुरु के हुक्म अनुसार ही सिख हंस गुरु की सरण रूप सरोवर विच आ इकट्ठे होंदे हन। रतन पदार्थ मानक सरवर पर पूरे खाए खर्च रहे तोट ना आवै। उस सरोवर विच प्रभु दे गुण रूप हीरे मोती नका नक भरे हुए हैं। सिख इन्हां नूं आप वरतदे अते होरनां नूं वंडदे हन। ये हीरे मोती मुकदे नहीं। सरवर हंस दूर ना होई करते एवै पावै। करतार नूं इउं ही पाउंदा है कि सिख हंस गुरु सरोवर तो दूर नहीं जांदा। जन नानक जिसदै मस्तक भाग तुर लिखिया सो सिख गुरु पह आवै। हे नानक तुरो जिसदे मत्थे उत्ते लिखिया लेख होवे ओ सिख सतगुरु दी शरण आउंदा है। आप तरिया कुटंब सब तारे सबा सृष्ट छड़ावै। गुरु शरण आके ओ आप तर जांदा है। सारे संबंधियां नू तार लैंदा है अते सारे जगत नू बचा लैंदा है। महला पंजवां। ये बाणी धन गुरु अर्जन देव जी की उच्चारण कीती होई है। पंडित आखाए बहुती राही कोरड मोट जनेहा। बहुते शास्त्र आदिक पढ़न करके ही जे अपने आप नू कोई मनुख पंडित अखवाउंदा है पर है ओ कोड़ कू मोट वर्गा जो रिन्या गलदा नहीं। अंदर मोहनित भरम व्यापिया तिस्टस ना ही देहा। उसदे मन विच मोह प्रबल है उसकी भटकना खत्म नहीं हुंदी। कूड़ी आवै कूड़ी जावै माया की नित जोहा। उस पंडित दी विद्या वाली सारी दौड़ भज झूठ मूठ है क्योंकि उसनू सदा माया दी ही झाक लगी रहिंदी है। सच कहै ता छोहो आवै अंतर बहुता रोहा। जे कोई उसनू ए असलियत दसे ता उसनू खिज आउंदी है क्योंकि शास्त्र आदिक पढ़ के भी उसदे मन विच गुस्सा बहुत है। व्याप्या दुरमत को बद कमूड़ा मन लागा तिस मोहा। अजेहा पंडित असल विच भैड़ी कोजी मत दा मारिया होया महामूर्ख हुंदा है क्योंकि उसदे मन विच माया दा मोह बलवान है। ठगै सेती ठग रल आया साथ भी एको जेहा। अजेहे ठग नाल एक होर एहो जेहा ही ठग रल पैंदा है। दोहां दा वाह वाह मेल बन जांदा है। सतगुर सराफ नदरी विच दो कढ़ै तां उगड़ आया लोहा। जदों सराफ सतगुरु गोह नाल परख करदा है ता ए बाहरों विद्या नाल चमकदा सोना तिसन वाला पर अंदरों लोहा उगड़ आउंदा है। बहु तेरी थाई रलाए रलाए दिता उगड़िया पड़दा अगै आए खलोहा। कई थाई भावें इसनू रला रला के रखिए पर इसका पाज खुल के असलियत अगे आ ही जांदी है। सतगुर की जे सरणी आवै फिर मनोरोह कंचन होहा। अजेहा बंदा भी जे सतगुरु दी शरण विच आ जाए ता सड़े होए लोहे तो सोना बन जांदा है। सतगुर निरवैर पुत्र सत्र समाने औगन कटे करे सुध देहा। सतगुरु नू किसे नाल वैर नहीं उसनू पुत्र अते वैरी इको जिहे प्यारे हन। जो कोई भी उसदी शरण आवे उसदे औगण कट के गुरु उसदे शरीर नू शुद्ध कर देंदा है। नानक जिस तुर मस्तक होवै लिखिया तिस सतगुर नाल सनेहा। हे नानक जिस मनुख दे मत्थे उत्ते धुरो लेख लिखिया होया होवे उसदा गुरु नाल प्रेम बनदा है। अमृत बाणी सतगुर पूरे की जिस कृपाल होवै तिस हृदय वसेहा। पूरे गुरु की आत्मक जीवन देल वाली बाणी उस मनुख के हिरदे विच वसदी है जिस उत्ते गुरु मेहर करे। आवण जाना तिसका कटिया सदा सदा सुख होहा। उस मनुख का जन्म मरण का गेड़ मुक जाता है उसनों सदा ही सुख प्राप्त हुंदा है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।